हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू न्यूट्रिशन ज्ञान। दोस्तों, जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं, बच्चों की खांसी जुकाम की प्रॉब्लम्स भी शुरू हो जाती है। इस वजह से बच्चों का खाना पीना भी ढंग से नहीं हो पाता। आज हम लेके आए हैं खांसी जुकाम के लिए एक घरेलू नुस्खा जो बहुत ही फायदेमंद है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो चलिए जानते हैं हमें कि किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। हमें चाहिए होगा एक ग्लास पानी, तुलसी के कुछ पत्ते, आप हरे या सूखे भी ले सकते हैं। अदरक को काट के पीस के इसको हल्का सा क्रश करके यूज़ करेंगे आप। मुलट्ठी का इतना बड़ा पीस चाहिए होगा, इसको भी आप क्रश करके यूज़ करेंगे। काली मिर्च, इसको भी आप क्रश करके कुछ दाने यूज़ कर सकते हैं। रेजिन्स, इसको आप जितना भी ज़्यादा यूज़ कर सकते हो, इसका टेस्ट भी अच्छा लगता है बच्चों को और इसकी काफ़ी मेडिसिनल वैल्यूज़ हैं। अजवाइन का हम 1 चम्मच लेंगे, 1 चम्मच अजवाइन। बड़ी मिश्री, 2-3 दाने हरी इलायची के। अगर आप मिश्री नहीं यूज़ कर सकते या नहीं मिल रही आपको, तो आप उसकी जगह जब ये बन जाता है उसमें आप शहद का 2 चम्मच ऐड कर सकते हैं। तो आप पानी डाल दो एक बर्तन में। आप इलायची, अदरक, तुलसी के पत्ते, काली मिर्च, मुलट्ठी, अजवाइन का 1 चम्मच, किशमिश, मिश्री। अब इसको आप पकने देंगे जब तक कि ये पानी आधा ना हो जाए। इसको आप मिक्स कर दो और इसको बस पकने दीजिए। अब देखिए ये पक चुका है और पानी भी आधा रह गया है। इसको हम अभी बंद कर देंगे और इसको छान लेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। Stay tuned to watch more health related videos. Till then, eat healthy, stay healthy.